अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। आज का लतीफा। एक पठान किसी आदमी से गुस्से से बोला, मैं तेरे 64 के 64 दांत तोड़ दूंगा। पास खड़ा एक मौलवी बोला, खान साहब दांत तो 32 होते हैं। पठान बोला, मुझे पता था कि तू बीच में जरूर बोलेगा, तेरे भी साथ मिला के बताया है। नाफरमान औलाद। एक बेवकूफ और उसकी बीवी रात को कोठे पर सो रहे थे। बीवी कहने लगी, जब हमारे यहाँ लड़का होगा तो उसके वास्ते चारपाई कहाँ बिछाएंगे। बेवकूफ बोला, तुम अपनी चारपाई इधर सिरका लो, मैं थोड़ी उधर सिरका लेता हूँ। बीवी बोली, लड़के के दुल्हन के वास्ते भी थोड़ी जगह बना लो। जब उन्होंने थोड़ी और सिरकाई तो दोनों कोठे से नीचे जा गिरे। आखिर दोनों रोते हुए उठे और कहने लगे, खुदा ऐसी दुख देने वाली औलाद किसी को ना दे। ढोलकी की थाप। एक मिरासी का बच्चा स्कूल में पहले दिन गया तो उस्तानी साहिबा ने कहा कि चलो तुम ABCD सुनाओ। मिरासी का बच्चा, मैम मैं ABCD तो सुनाऊंगा, लेकिन आप साथ हल्की हल्की ढोलकी बजाएं। कोल्ड ड्रिंक। एक आदमी जंगल से गुजर रहा था कि सामने शेर आ गया। शेर ने कहा, आज मैं तेरा खून पी जाऊंगा। आदमी, मेरा खून तो ठंडा है, पीछे एक नौजवान आ रहा है, उसका खून गर्म है, तुम उसका खून पीना। शेर, नहीं, आज मेरा दिल कोल्ड ड्रिंक पीने को चाह रहा है। चालाक लड़की। लड़के वाले एक लड़की का रिश्ता देखने गए। लड़के की माँ ने पूछा, लड़की को कुछ आता भी है? लड़की की माँ ने कहा, जी माशाल्लाह, सारी सिमों की कॉल पैकेज लगा लेती है।